स्वागत व अभिनंदन, सभी को प्रणाम। ठंड के लिए बहुत अच्छा नुस्खा बताएंगे हम, जिससे आपका ठंड भी दूर होगी और सर्दी जुकाम जिस किसी को रहता हो, खांसी रहती हो या ठंड के कारण बुखार रहता हो या फिर कफ ज़्यादा शरीर में बढ़ गया हो, सांस फूलती हो, ऐसे रोग जिनको हावी हैं तो वो नोट कर लें। ये छोटा सा नुस्खा है, बड़ा काम का है। ये ठंड में बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। जिसको प्रॉब्लम है उसे ज़रूर खाएं। सबसे पहले पीपल, ये पीपली जो होती हैं वो, फिर सौंठ, तीसरा नंबर काली मिर्च, तीनों को बराबर मात्रा में खरीद कर उनका चूर्ण बना लें और उन्हें चूर्ण बना के बाद एक कांच की शीशी में भर के रख लें, यानी चाहे प्लास्टिक के डिब्बा में, कांच की हो तो बहुत अति उत्तम, उसे भर के रख लें। और सुबह शाम, सुबह नाश्ता के बाद और शाम को खाना खाने के बाद शहद से 2 चुटकी शहद से मिला के खा लें। उसके बाद में 1 घंटा तक कुछ ना खाएं। बच्चे के लिए 1 चुटकी शहद में मिलाकर दे सकते हैं, जिसकी पसली भी चल रही है, सर्दी रहती है, नाक बह रही है, तो उस बच्चे को भी बड़े फ़ायदा देगी। छोटे बच्चा के लिए वो सर्दी हो जाती है, पसली चलने लगती है, जुकाम रहता है, तो ऐसे बच्चों के लिए भी सर्दी दूर होगी। ये छोटा फार्मूला बहुत फ़ायदेमंद है। बड़े बूढ़ों के लिए भी काफ़ी ठंड लगती है, उन्हें भी आप दे सकते हैं। बड़ों के लिए 2 चुटकी, एक में 2 चुटकी इतना आए और शहद मिला के खाएँ। ये बहुत ही फ़ायदा रहेगा और ठंड से बचे रहेंगे। ये अति उत्तम फार्मूला है। आप सभी लोग इसे इस्तेमाल करें और अपने घर में बच्चे हो चाहे बड़ों हो, वीडियो जितना हो सके जनहित में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे छोटी जानकारी आगे बढ़ सके और सभी का, किसी का भी भला हो सकता है। कभी कभी डॉक्टरों की दवाई भी काम नहीं करती। ये देसी दवाई, जड़ी बूटियाँ हमारे बहुत ही उपयोगी है, काम में आते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। ओम शांति ही शांति शांति। सबका हित हो, सबका कल्याण हो, सबका भला हो। ओम।